अभी घर पे मैं दूनी दे रही हूँ। दूनी में दे रही हूँ मुरमक्की, और इसमें एक और बल्कि दो चीज़ें डाली जाएगी। तो पहले मैं मुरमक्की डालती हूँ इसमें। यह है मुरमक्की, इतने इसमें जाएगी। सर्दियों में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, स्पेशली सीना बहुत ख़राब हो जाता है, तो ये दूनी जो है ये हमारे घरों से, छतों से जरासीम को ख़त्म करता है। अक्सर नीचे सफाई कर लेते हैं, ऊपर जो है ना छतों में ये सारे जर्म्स रहते हैं, तो ये धुनी की वजह से जाते हैं। तो धुनी जो है हम दे रहे हैं, धुनी से ये जाएंगे। अब ये धुआं उठेगा तो हमारी छतें जो हैं वो भी साफ़ होगी। पत्ते वगैरह आग जलाने के लिए मैंने इसमें रखी हैं। सेकंड में इसमें डाल रही हूँ, ये है सातर। तो 1 टेबल स्पून सारी चीज़ें आपको डालनी है पाउडर करके। ये साबित हैं, आपको दिखाने के लिए मैं इसमें साबित डाल रही हूँ। आप पाउडर करें तो ज़्यादा अच्छे तरीके से जलेंगे। तो मौसम बदलने के लिए ये वाली रेमेडी जो है, ये नुस्खा, ये दूनी जो है बेस्ट काम करता है। बच्चों को नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, कभी सर्दी हो जाती है, कभी गर्मी, अचानक से बारिश शुरू हो जाती है, तो समझ में नहीं आता इंसान क्या करे। तो बदलते मौसम के लिए घरों में ये दूनी लाजमी दिया करें। थर्ड में इसमें डालूँगी दवाइयों का बादशाह हब्बुल रशाद। सर्दियों के लिए ये किंग है। हब्बुल रशाद 1 टेबल स्पून। अब इसका तरीका क्या है? इसका तरीका ये है कि आप ये सारी चीज़ें जो हैं, जब ये आग गर्म हो जाए, कोयला लेके ना तीनों चीज़ों को आप अच्छे से गर्म करें। जब गर्म हो जाए तो पूरी घर पे आप ये दूनी 1 बाय 1 कमरे में जाएं और दूनी दें। अक्सर बच्चे हर्ब की दवाई नहीं लेते, उनको खाना मुश्किल लगता है, तो किस्तशीरी भी गले जब ख़राब होते हैं, गले के लिए बेस्ट दवा है। अक्सर गले में दर्द होता है, बच्चों को शिकायत होती है, तो ये किस्तशीरी गले की दर्द के लिए लाजमी मैं ऐड करती हूँ। इतनी भीनी भीनी खुशबू आ रही है ना, पूरा घर महक उठता है इसके खुशबू से। मोटे कपड़े से भी मैं इसको पकड़ूंगी और पूरे घर में ना इसकी धुनी दूंगी। इस तरह हिलाएं जब, वाह माशाल्लाह क्या खुशबू है। थोड़ी देर के लिए नीचे फ्लोर पे रखें। दोबारा से मैंने रख दिया है। जब ये दोबारा से गर्म हो जाएगा तो दूसरे कमरे में कर लूँगी दूनी। तो लाजमी ये दूनी दे। नेचुरल तरीके से ज़िंदगी बिताने का जो मज़ा है ना, किसी और में नहीं है। नेचुरल ब्यूटी में बहुत मज़ा है।